अस्सलामुअलैकुम प्यारे व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है सायरा। आज मैं आपके लिए चिकन चीज़ी पिज़्ज़ा की रेसिपी लेके आई हूँ, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। जी, तो यहाँ पे हमने सबसे पहले एक कप लेना है। इस साइज़ का कप हर घर में मौजूद होता है। कप लिया और 2 कप हमने मैदा लेना है फुल भर कर। ये देखें, ये दूसरा कप हो गया। और फिर इसके बाद हमने इसके अंदर ऐड करना है इंस्टेंट ईस्ट, ये लेना है और इसका हमने 1 चम्मच इसके अंदर ऐड करना है। इसके बाद हमने लेना है 1 चम्मच चीनी का, दानेदार चीनी लेनी है हमने। और इसके बाद हम लेंगे आधा चम्मच नमक। और सबसे मेन चीज़ मैं आपको बताऊंगी, ये डो की सबसे मेन चीज़ है, ये है इसका नाम इक्का 300। ये मार्केट में कहीं से भी आपको इजीली मिल जाएगा। इसका नाम है इक्का 300। इसका हमने 1 चम्मच लेना है। ये सबसे मेन चीज़ है डो की। इसको डालने से जो हमारी डो है ना पिज़्ज़ा की, सुपर से भी सुपर सॉफ्ट और बहुत ही मज़े की बनती है, बहुत ही अच्छी। 1 चम्मच हमने इसके अंदर डाल दिया ऑयल का। और बस फिर अब हमने क्या करना है, इसको अच्छे से हमने मिक्स करना है, हाथों की मदद से अच्छे से मिक्स करना है। और ये बस, अगर आपने एक भी पॉइंट जो है ना वो मिस कर दिया तो आपका जो पिज़्ज़ा है ना वो अच्छा नहीं बनेगा। तो जो डो की जो मेन चीज़ मैंने आपको बता दी है ना, वो है इक्का 300। उससे जो डो होती है ना, जो पिज़्ज़ा की ब्रेड होती है, वो बहुत अच्छी बनती है। और हमने यहाँ पे ले लिया है 1 कप दूध। दूध जो है थोड़ा थोड़ा करके हमने इसके अंदर डालते जाना है और गूंदते जाना है। दूध जो है हमने ना ज़्यादा ठंडा लेना है और ना ही ज़्यादा हमने गर्म लेना है, दरमियाना से लेना है। इसको पानी से हमने नहीं गूंदना, हमने गूंदना है दूध से। बस थोड़ा थोड़ा करके हम इसके अंदर डालते जाएंगे और इसको गूंदते जाएंगे। ये जो डो है हमारी, यही पिज़्ज़ा की मेन चीज़ होती है। डो अच्छी बन गई तो समझ लें आपका पिज़्ज़ा भी बहुत अच्छा बन जाएगा। बस डो का हिसाब आपने परफेक्ट रखना है। डो है हमारी, वो हमने ना ही ज़्यादा हमने सख्त गूंदनी है और ना ही ज़्यादा हमने सॉफ्ट गूंदनी है। बस इसी तरीके से आप इसको गूंदते जाएं। और हो सके तो अगर आपके हाथ में ज़्यादा चिपक रहा है तो थोड़ा सा ऑयल लगा लें हाथों में। बस ऐसे ही हमने ना इसको गूंदते जाना है। डो पे ही हमने ज़्यादा टाइम देना है। इसको तकरीबन बस ऐसे ही गूंद के फटाफट से नहीं हमने रख देना, इस पर हमने ज़्यादा टाइम देना है। इसको 5 से 10 मिनट के लिए हमने इसको मसलसल इस तरीके से हमने इसको गूंदना है और हाथों की मदद से इसको प्रेस करते जाना है। बस इस पे हमने ज़्यादा टाइम देना है। डो अच्छे से हमारी गूंद गई तो समझ ले पिज़्ज़ा हमारा बहुत अच्छा बनेगा। ये देखें, आप देख रहे हैं कि मैं कैसे इसकी डो को कर रही हूँ, गूंद रही हूँ। और फिर हमने लास्ट में हाथों की मदद से इसको इस तरह करना है, प्रेस करना है और फोल्ड करते जाना है। खींचना है, फिर फोल्ड करना है, खींचना है, फोल्ड करना है। इस तरीके से आपने इसकी डो को रेडी करना है। और फिर हम इसको रखेंगे, फिर से इसको ना गूंदेंगे। और लास्ट में हमने इसको क्या करना है, राइज़ होने के लिए तकरीबन 2 घंटे के लिए, 2 से ढाई घंटे के लिए हम इसको कवर करके अच्छे से पेड़ा बना के थोड़ा सा ऑयल लगा के इसको रख देंगे इस तरीके से। ठीक है जी, तो चलें मिलते हैं आपसे। जी, तो यहाँ पे हमारी डो जो है वो फुल रेडी हो चुकी है। तकरीबन 2.5 घंटे के बाद मैंने इसको निकाला और इसको अब मैं बेल रही हूँ। ऐसे हमने इसको बेलना है। पिज़्ज़ा की डो जो है वो हमने बेल ली। अब हमने पिज़्ज़ा पैन लेना है, थोड़ा सा उसके अंदर ऑयल डालना है और हाथ की मदद से हमने इसको हर तरफ लगा लेना है अच्छे से। इसके बाद हमने क्या करना है, पिज़्ज़ा की डो को इसके ऊपर लगाना है, हाथों की मदद से थोड़ा फैलाना है और भी फोर्क की मदद से इसके ऊपर ऐसे होल बना देने हैं। ये बनाना बहुत ज़रूरी है। ठीक है जी, तो चलें जी, अब हमने क्या करना है, पिज़्ज़ा सॉस लेनी है, वो इसके ऊपर हम डाल देंगे। ये मैंने बनी बनाई ली है। पिज़्ज़ा सॉस आपको भी इजीली बाज़ार से मिल जाएगी। अगर आपको पिज़्ज़ा सॉस बनानी सीखनी है, वो आपको मेरी ओल्ड वीडियोस में मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ पे ये देखें, वैसे तो मैं उसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। ऐसे हमने चम्मच की मदद से इसको फैला लेना है। इसको फैला लेंगे हम हाथों की मदद से।
चम्मच से। और फिर हमने ये क्या किया, मैंने मोज़रेला और चेडर चीज़ जो है वो मैंने दोनों ली है, दोनों को क्रश किया है और हमने इसको इसके ऊपर डाल देना है। इस तरीके से हम इसको पूरे पिज़्ज़ा के ऊपर डाल देंगे। मोज़रेला और चेडर चीज़ ली है मैंने। फिर ये जो चिकन के पीसीज़ हैं, चिकन के पीसीज़ की रेसिपी भी मेरी आपको जो पहले की वीडियोस में मिल जाएगी, उसका भी मैं लिंक दे दूँगी नीचे। बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है। चिकन के बोनलेस पीस लेना है और इसको हमने ऑयल डालना है और चिकन टिक्का मसाला जो है वो हमने बस डाल के इसको पका लेना है, भून लेना है और पानी डाल के इसको दम लगा देना है बस। और कोई इसका कोई रॉकेट साइंस वाली रेसिपी नहीं है, सिंपल सी रेसिपी है। ठीक है जी, वो हमने डाल दिया और इसके ऊपर हम डाल देंगे कटी हुई मैंने चीज़ें ली हैं, शिमला मिर्च, जो भी आपको वेजिटेबल्स पसंद हैं आप इसके ऊपर डाल सकते हैं। जो कुछ आपको अच्छा लगता है वो आप डाल दें। यहाँ पे मैंने अब अनियन है वो डाल रही हूँ, पहले शिमला मिर्च डाली फिर अब अनियन डाल रही हूँ। बस अच्छे से हमने इसको पूरे पिज़्ज़ा के ऊपर लगा लेना है, फैला लेना है। जहाँ से आपको लगे कि यहाँ पे चीज़ें नहीं लगी हुई तो आपने वहाँ पे भी लगा देनी है। फिर से दोबारा हम जो है ऊपर चेडर और मोज़रेला चीज़ जो मैंने क्रश की है वो सारी हम इसके ऊपर डाल देंगे अच्छे तरीके से। ये देखें पूरे पिज़्ज़ा में हमने ऐसे ही लगा देना है। और फिर लास्ट में हमने क्या करना है, ये जो है ओरिगेनो लीव्स है ये हम इसके ऊपर डाल देंगे। इससे जो है पिज़्ज़ा का टेस्ट और खुशबू बहुत ही अच्छी आती है। अब हम इसको बेक करते हैं। पिज़्ज़ा हमारा बेकिंग के लिए रेडी हो गया है। यहाँ पे मैंने ओवन को प्रीहीट कर लिया था तकरीबन 15 मिनट्स के लिए। चलिए जी, अब हम पिज़्ज़ा को इसके अंदर रख देते हैं। पिज़्ज़ा को मैंने इसके अंदर रख दिया है तो अब मैं आपको पिज़्ज़ा की टाइमिंग सारा सेटिंग बताती हूँ। यहाँ पे हमारा जो टेम्परेचर है सबसे ऊपर 180 पे हमने इसका टेम्परेचर रखना है। नीचे वाली जो है ग्रिल हमने ऑन करनी है और फ़ैन ऑन करना है और तकरीबन हमने 20 मिनट्स हमने इसका टाइमर लगाना है। 20 मिनट्स ही हमने इसका टाइमर लगाना है, इससे ज़्यादा नहीं लगाना है। 12 मिनट जब गुजर जाएंगे तो फिर मैं आपको बताऊंगी हमने क्या करना है। चलें 12 मिनट्स के बाद दोबारा मिलती हूँ मैं आपसे। यहाँ पे 12 मिनट जो है वो गुजर चुके हैं। यहाँ पे अब हमने क्या करना है, इस टाइम पे आके हमने नीचे वाली ग्रिल से अब हमने दोनों ग्रिल जो है वो ऑन कर देनी है। ये देखें नीचे वाली और ऊपर वाली दोनों ग्रिल्स हमने ऑन करनी है। 12 मिनट नीचे वाली ग्रिल पे पकाया और 8 मिनट जो है वो दोनों ग्रिल्स पे हमने इसको पकाना है जी। तो यहाँ पे देखें हमारा पिज़्ज़ा जो है फुल बेक हो गया है, बहुत ही मज़े का, बहुत ही खुशबूदार। ये देखें कितना अच्छे से बन के रेडी हुआ है, बहुत ही मज़े की खुशबू आ रही है। आप देख सकते हैं कितना अच्छे से ये बेक हुआ है। जो मैंने आपको टाइमिंग बताई है पिज़्ज़ा की 20 मिनट्स, आपने इसी तरीके से ही इसको टाइम लगाना है, ज़्यादा टाइम नहीं लगाना वरना आपका पिज़्ज़ा जो है डो है वो जल जाएगी। ये परफेक्ट जो है इसकी सेटिंग है। यहाँ पे मैं जो हूँ पिज़्ज़ा के स्लाइसेस कट कर रही हूँ। देखिए कितने ही इजीली ये कट होते जा रहे हैं, बहुत ही आसानी के साथ। तो बहुत ही मज़े का हमारा पिज़्ज़ा बना है, बहुत ही आसान से तरीके से मैंने आपको बनाना सिखाया है। उम्मीद करती हूँ आपको ज़रूर समझ में आ गया होगा। चलें जी, मैं अब आपको क्लोज़अप करके दिखाती हूँ। ये देखें कितना ही ज़बरदस्त, कितना ही मज़े का, बहुत ही अच्छा। ये आप देख सकते हैं कितना ही इसकी ये चीज़ी लुक का ये इसलिए ऐसे बना है, जो हमने चेडर चीज़ के अंदर जो मोज़रेला चीज़ ऐड की है ना, ये उसकी वजह से ये बनती है इस तरह की लुक पिज़्ज़ा की। बहुत ही मज़े की, बहुत ही यम्मी। आपको भी ज़रूर मेरी आज की ये जो है रेसिपी पसंद आई होगी। उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आई हो। तो अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो प्यारे व्यूवर्स मेरी वीडियो को लाइक किया करें और आगे भी शेयर किया करें। ये देख सकते हैं कितना ही मज़ेदार पिज़्ज़ा मैंने आपको बनाना सिखाया है। तो जी प्यारे व्यूवर्स, अगर आपको आज की रेसिपी मेरी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और अच्छे कमेंट्स करना मत भूलें। मैं आपसे मिलूँगी कल एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।